नमस्कार दोस्तों, मैं सावन स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल हाईटेक सावन में। दोस्तों, आज हम लोग राइट जेरोधा का ये ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म की मदद से बाय सेल और कितने तरह के ऑर्डर होते हैं वो हम लोग लगाना सीखेंगे लाइव मार्केट में। तो दोस्तों, डैशबोर्ड कुछ इस तरह का होता है। उसके बाद चलिए हम ये जो आपको लेफ्ट हैंड साइड में दिख रहा है, ये आपका वॉच लिस्ट है। यहाँ पे देख सकते हैं वॉच लिस्ट 1, 2, 3 और ऐसे करके 5 वॉच लिस्ट बने हुए हैं। तो जिस भी वॉच लिस्ट में आपको जाना है वहाँ पे क्लिक करेंगे तो उस वॉच लिस्ट में आप पहुँच जाएंगे। तो दोस्तों, किसी भी स्टॉक को यहाँ पे जो देख रहे हैं वॉच लिस्ट में, किसी भी स्टॉक को बाय या सेल करने के लिए आपको सबसे पहले जो है उस स्टॉक पे आपके कर्सर को ले जाना है। तो वहाँ पे आपको जो है ये बाय सेल और मार्केट डेप्थ चार्ट और इस स्टॉक को वॉच लिस्ट से हटाने के लिए डिलीट और यहाँ पे मोर ऑप्शन जो है मिल जाता है। तो सिंपली हमको बाय सेल करने के लिए जानना है, तो यहाँ पे आप बाय पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ऑर्डर विंडो खुल के आएगा। ऑर्डर विंडो में आप देख सकते हैं यहाँ पे MIS CNC। पहले हम लोग जान लेते हैं कि MIS और CNC क्या है। MIS में दोस्तों आपका जो ऑर्डर है वो पूरे मार्केट का जो एक दिन का जो ड्यूरेशन है उसी में आपका स्क्वायर ऑफ होना है। यहाँ पे आपको इंट्राडे में ही आपका पोजीशन बनेगा और जो है यहाँ पे आपको भले एक्स्ट्रा लिवरेज आपको यहाँ पे मिलता है, यानी कि आपको 20 टाइम इस तरह का जो लिवरेज है वो आपको यहाँ पे सपोज 1000 रुपीज़ है तो आप 20,000 का ऑर्डर यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो इसलिए ये थोड़ा रिस्की भी होता है और अच्छा भी डिपेंड करता है कि आप ट्रेडर हैं इन्वेस्टर हैं। दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों यहाँ पे CNC है। CNC कैश एंड कैरी आप देख सकते हैं। डिलीवरी बेस्ड ट्रेड इससे होता है, यानी कि अगर आप कोई स्टॉक आज खरीदते हैं तो आप जो है इसको कल परसों या जब चाहें इसको रख सकते हैं या बेच सकते हैं। इसमें आपका किसी तरह का लेवरेज नहीं मिलता है। आपके अकाउंट में जितना अमाउंट होगा उतना का ही बाय सेल आप इस कर सकते हैं। उसके बाद आया था दोस्तों मार्केट ऑर्डर लिमिट SLM। तो यहाँ पे देखिए मार्केट का मतलब हुआ कि अगर हम सपोज ये MIS में ही खरीदना चाहते हैं, ये SBI का हमारे सामने जो स्टॉक लगा हुआ है इसको अगर हम बाय करना चाहते हैं सपोज एक क्वांटिटी, तो इसका अगर मार्केट ऑर्डर रहेगा तो दोस्तों सिर्फ आपको यहाँ पे बाय पे प्रेस करना है। तो इसकी प्राइस और ट्रिगर प्राइस जो है वो डिसेबल्ड है, क्योंकि ये मार्केट में जो ऑर्डर अभी इसका चल रहा है 179.75 इसी पर ये बाय हो जाएगा। और अगर इसको हम लिमिट करते हैं यहाँ पे, देखिए यहाँ पे आपको अपना डिजायरेबल प्राइस है, जहाँ पे आप खरीदना चाहते हैं वो प्राइस आप यहाँ पे लगा सकते हैं। अगर हम 178.9 पे बाय करना चाहते हैं, हम जैसे यहाँ पे बाय पे प्रेस करेंगे ऑर्डर जो है वो लग गया होगा। आप ऑर्डर्स में जाएंगे तो देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जो है आपका SBI का जो ऑर्डर है वो प्लेस है, प्राइस जो आपने किया है वो 179 पर लगा होगा। तो जैसे ये प्राइस आता है यहाँ पे आपको बाय। अब हम लोग और अगला जो ऑप्शन है उसका बात करते हैं। उसके बाद है दोस्तों SL ऑर्डर में आपको जो है किसी स्पेसिफिक प्राइस पे आप चाहते हैं कि एबव इसके बाय हो, तो यहाँ पे SL ऑर्डर का यूज कर सकते हैं। सपोज अभी जो स्टॉक का प्राइस है 179.10 चल रहा है और हमको लगता है कि जब भी ये स्टॉक 180 को क्रॉस करेगा ऊपर की ओर तो इसमें अच्छा मूवमेंट अपसाइड आने का संभावना है। हम चाहते हैं कि 180 के ऊपर ही इसको हम बाय करें, तो ये SL ऑर्डर का यूज यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे हम 180 जो ट्रिगर प्राइस है वो या तो सेम रखेंगे या फिर इससे प्राइस से ज़्यादा रखेंगे बाय के। सेल के केस में फिर उल्टा हो जाएगा। दोस्तों हम यहाँ पे अगर इसको प्लेस करें, सॉरी दोस्तों, ट्रिगर प्राइस कांट बी हायर देन प्राइस, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे जो ट्रिगर प्राइस है वो ही या तो इसके प्राइस के बराबर रहेगा या प्राइस से कम रहेगा। हम इसी को बढ़ा देते हैं, देखिए यहाँ पे बाय ऑर्डर प्लेस हो गया है। अभी आप देखिए ऑर्डर्स में देखिए
ये जो प्राइस है आपका ट्रिगर प्राइस 180.10 के ऊपर जब भी जाएगा तो आपका जो SBI का स्टॉक है वो बाय हो जाएगा। तो इस तरह से SL ऑर्डर का यूज हम कर सकते हैं, बाय एबव एंड सेल बिलो करने के लिए SL ऑर्डर का यूज कर सकते हैं। तो इसको हम फिर अभी कैंसिल करते हैं दोस्तों। उसके बाद फिर देख लेते हैं अगला क्या ऑप्शन है। इसके बाद है दोस्तों SLM। तो ये मार्केट में SL ऑर्डर को लगाने के लिए यूज किया जाता है। अब चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग ये मोर ऑप्शन में क्या क्या यहाँ पे मिल जाता है। ये था रेगुलर MIS में बाय या सेल करने का, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि रेगुलर के अलावा यहाँ पे ब्रैकेट ऑर्डर है। ब्रैकेट ऑर्डर अगर हम सिलेक्ट करते हैं दोस्तों तो आपके सामने यहाँ पे जो है, तो यहाँ पे ये तो हम लोग SL ऑर्डर तो देख ही लिए, सीख ही गए। अभी हम लोग लिमिट में चलते हैं या फिर मार्केट लिमिट ऑर्डर में चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप स्टॉप लॉस ऑर्डर और टारगेट ऑर्डर दोनों ही एक साथ लगा सकते हैं। देखिए हिंद पेट्रो का कोई ट्रेड इन्होंने लगाया हुआ था जो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस और टारगेट यानी ब्रैकेट ऑर्डर में आपका 3 लेग हो जाता है, यानी एक तो बाय सेल जो हुआ है वो, और उसके साथ ही साथ 2 ऑर्डर और लगता है स्टॉप लॉस का और टारगेट का। तो इसको भी हम लोग जो है लगा करके देख लेते हैं। चलिए इसको हम लोग मार्केट ऑर्डर में लगा करके देखते हैं। स्टॉप लॉस यहाँ पे दोस्तों आप पॉइंट में दे सकते हैं। सपोज 5 पॉइंट का हम स्टॉप लॉस रखना चाहते हैं और टारगेट भी 5 पॉइंट में रखना चाहते हैं यहाँ पे, तो हमने ये डाल दिया और हम सिंपल बाय प्रेस करेंगे। ड्यू टू एक्सपेक्टेड इंक्रीज इन वोलेटिलिटी द मार्केट्स ब्रैकेट ऑर्डर टाइप आर ब्लॉक टेम्पररी। क्योंकि जीरोधा ने अभी दोस्तों ये वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है मार्केट में, इसके कारण जो है इस तरह के जो ब्रैकेट ऑर्डर है उसको ब्लॉक करके रखा हुआ है टेम्पररी। इसका यूज हम लोग नहीं कर सकते हैं। इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा दोस्तों, लेकिन आपको समझ लेना है यहाँ पे ये बाय हो जाता और ऑर्डर्स में 2 और ऑर्डर लग जाता है, एक टारगेट का 5 रुपये ऊपर इससे और इससे 5 रुपये नीचे एक स्टॉप लॉस ऑर्डर। अब इसके आगे दोस्तों कवर ऑर्डर, उसको हम लोग देख लेते हैं। तो कवर ऑर्डर में आपका सिर्फ स्टॉप लॉस लगता है और टारगेट जो है वो आपको नहीं लगता है। ये आपको देखना पड़ेगा जहाँ पे भी एग्जिट होना है। तो यहाँ पे आप स्टॉप लॉस को लगाएंगे। चलिए स्टॉप लॉस ट्रिगर प्राइस कहाँ का स्टॉप लॉस हम 7.3 का लगा देंगे। ये प्रॉब्लम हो गया दोस्तों। चलिए दोस्तों ये हमने पुट कर दिया है 163 रुपये का जो है स्टॉप लॉस हमने यहाँ पे किया हुआ है। कंप्लीट हो गया हमारा जो है ऑर्डर हो चुका है। यहाँ पे देखेंगे आप SBI कवर ऑर्डर सी हमने कवर ऑर्डर का यूज किया हुआ है। यहाँ पे देखेंगे हमारा बाय हो गया है। ऑर्डर्स में चल के हम लोग देख लेते हैं दोस्तों कि यहाँ पे हमारा इसके साथ ही साथ देखिए SBI कवर ऑर्डर का यहाँ पे स्टॉप लॉस पुट हो गया 173 रुपये का ट्रिगर है। इसको चाहे तो आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। मॉडिफाई करने के लिए ये जो ऑप्शंस का ये 3 पॉइंट जो आता है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये मॉडिफाई ऑप्शन पे मिल जाता है। हम चाहते हैं कि स्टॉप लॉस इतना बड़ा नहीं रखे, थोड़ा और छोटा कर लें, तो हम इसको 74 पे ले जाते हैं। तो यहाँ पे प्राइस डाल के मॉडिफाई कर देंगे। तो जो है यहाँ पे देखिए आपका 173 की जगह 174 का ट्रिगर प्राइस पुट हो गया। यानी स्टॉक अगर अब गिरते गिरते 174 के पास आता है या इससे नीचे तो 174 पे हमारा ऑर्डर सीट हो जाएगा और हम लोगों का लॉस जो वो लिमिट हो जाएगा। तो दोस्तों अभी मैं यहाँ पे इसको कैंसिल करता हूँ। दूसरा ऑर्डर जो है देखेंगे करके यहाँ पे सिंपली एग्जिट करने के लिए आपको यहाँ पे जैसे हमने मॉडिफाई किया था वैसे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको जो है एग्जिट का ऑप्शन मिलता है। एग्जिट हो जाना है। अच्छा ओके। ब्रैकेट ऑर्डर कवर ऑर्डर को जब भी हम एग्जिट करेंगे दोस्तों तो वो पोजीशन से नहीं होगा, हमें ऑर्डर में जा करके ये जो
ट्रिगर पेंडिंग है, इसको हमें कैंसिल करने से एग्जिट हो जाएगा। चलिए ये कंप्लीट हो गया और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो है क्वांटिटी हमारा यहाँ 0 हो गया। हम लोग एग्जिट